रावी की तरह कराची की मलीर नदी ने भी अपना कब्जा वापस ले लिया। शाहराह भुट्टो को कहा चल लग आ गए और बहा ले गई अपने साथ। जी हां दोस्तों, कराची में तूफानी बारिशों ने कोहरान बपा कर दिया है और मलीर नदी में पानी का बहाव इस कदर तेज था कि ये शाहराह भुट्टो को काट कर दूसरी जानिब निकल गया। और सिर्फ मलीर ही नहीं बल्कि लियारी नदी भी आपे से बाहर हो गई। और ये सब हुआ थड्डू डैम भरने और लठ नदी में तुगयानी आने से। और फिर कराची की सड़कों पर कई फीट पानी खड़ा हो गया, साथ ही घरों में भी घुस गया पानी।